इनकलाब जिंदाबाद साथियों, हक की सदा आवाज उठाई है और आज इनाम में गिरफ्तारी आई है। मैं रौनक खत्री कल जयपुर आया था। जयपुर आने के पश्चात एसएमएस हॉस्पिटल से जब घटना का पता चलता है कि हॉस्पिटल के अंदर आग लगी और आग से कई मरीजों की हत्या हुई है, तब उसके बाद जब हॉस्पिटल विजिट करता हूं तो पुलिस प्रशासन और सरकार इस प्रकार से एक्टिव हो जाती है कि रौनक खत्री और कार्तिकेय भारद्वाज अगर हॉस्पिटल आए हैं तो उनको हॉस्पिटल मत घुसने दो, क्योंकि ये सच्चाई वे देश के सामने उजागर कर देंगे, उनकी पोल देश के सामने खोल देंगे। 17.5 घंटे तक मुझे थाने बिठाया गया, डिटेन रखा गया और कोई वैलिड रीजंस नहीं, कोई वैलिड ग्राउंड नहीं कि आपको क्यों डिटेन करा गया है। जरा सोचिए साथियों, कैसा मंजर देश में होगा जब ऐसी कोई घटना अगर हॉस्पिटल में घटती है तो हमें डिटेन करने की बजाय डिटेन किया जाए देश के स्वास्थ्य मंत्री को, उस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री को, और उससे सवाल पूछा जाए कि ये घटना क्यों हुई है, जरा जवाब दो। मैं सरकार को चेतावनी देना चाहूंगा, आप कब तक भारत के युवाओं को, भारत के जनजीज को चुप करा सकते हैं? आप जितना जोर लगा सकते हैं हमें चुप कराने का आप लगा सकते हैं, पर हम चुप नहीं बैठेंगे। हम आपकी सरकार की नींव हिलाने का काम करेंगे। साथियों, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से सवाल पूछना चाहूंगा और राजस्थान की सरकार से सवाल पूछना चाहूंगा कि आप भारत के युवाओं से इतना डरते क्यों हो? अगर आप सही हो तो पुलिस को हमेशा आगे क्यों करते हो? हम देखते हैं जब जब राजस्थान में या देश में किसी भी कोने में कोई भी युवा आवाज उठाता है तो सबसे पहले पुलिस इस कदर रिएक्ट करती है कि सबसे बड़ा देश का आतंकवादी ये भारत का युवा है, इसको चुप कराओ।